नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित कुमार और एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल द रेल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं अप ट्रेन और डाउन ट्रेन के बारे में। दोस्तों, जब भी आप रेलवे स्टेशन जाते होंगे तो आपको एक अनाउंस सुनाई देता होगा कि यात्रीगण कृपया ध्यान दें, ट्रेन नंबर 12935 या 34 जो भी है, ये ट्रेन डाउन की तरफ जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही है। दोस्तों, डाउन की तरफ जाने वाली एवं अप की तरफ जाने वाली, इसका क्या तात्पर्य है, इस विषय पर आज हम लोग बात करेंगे। दोस्तों, डाउन की तरफ जाने वाली और अप की तरफ जाने वाली, आखिर इसका तात्पर्य होता क्या है? किसको हम मानेंगे कि डाउन की तरफ जा रही है, किसको मानेंगे अप की तरफ जा रही है, और उसका पहचान कैसे करेंगे, इसके विषय में आज जानकारी हम लोग लेने वाले हैं। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि रेलवे से जुड़ी हुई इस तरह की वीडियो कोई भी लाऊं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता है। दोस्तों, हमारी जो रेलवे है वो अंग्रेज़ के टाइम से ही चली आ रही है और वो अंग्रेज़ द्वारा ही यहाँ पर ट्रेन को लाया गया। दोस्तों, अंग्रेज़ जो थे, उनकी जो ब्रिटेन की राजधानी लंदन थी, वो लंदन को हेड क्वार्टर मानते थे और हेड क्वार्टर से जो भी ट्रेनें दूर जाती थी, मतलब मान लीजिए ये लंदन हो गया, और लंदन से जो भी ट्रेन दूर जाती थी तो उसको डाउन ट्रेन बोला जाता था, और जो ट्रेन लंदन की तरफ वापस आती थी उसको अप ट्रेन बोला जाता था। दोस्तों, यही फार्मूला अपने इंडिया में भी अपनाया गया, बट इंडिया में तो ऐसे एक तो हेड क्वार्टर तो है नहीं रेलवे का। दोस्तों, अपने इंडियन रेलवे में रेलवे को सुचारू रूप से चलाने के लिए 18 जोनों में विभक्त किया गया है, और 18 जोन जो निम्न हैं: वेस्टर्न रेलवे, सेंट्रल रेलवे, ईस्ट सेंट्रल रेलवे, ईस्ट रेलवे, ईस्ट कोस्ट रेलवे, ऐसे 18 रेलवे जोन हैं। तो दोस्तों, जोनों में ट्रेनों को डिवाइड कर दिया गया है। कुछ ट्रेन वेस्टर्न रेलवे को, कुछ ट्रेन सेंट्रल रेलवे को, कुछ ट्रेन ईस्ट सेंट्रल रेलवे को, कुछ ट्रेन पूर्वोत्तर रेलवे को, ऐसे सभी ट्रेनों को बांट दिया गया है। अब दोस्तों, जब ट्रेनों को बांट दिया गया है तो अब तो ये हो गया कि ये ट्रेन इस जोन की है, तो जो ट्रेनें उस जोन से दूर जाती है तो उसको डाउन ट्रेन बोलते हैं, और फिर वो ही ट्रेन वापस अपने जोन की तरफ जाती है तो उसको अप ट्रेन बोलते हैं। जैसे दोस्तों, मैं एग्जाम्पल के लिए एक ट्रेन का नाम बताता हूँ। जैसे कि अहमदाबाद से पटना के लिए एक ट्रेन जाती है, जिस ट्रेन का नंबर है 12947, जिसको अभी कोरोना में कुछ ट्रेनों को स्पेशल करके चलाया जा रहा है। और स्पेशल में क्या किया गया है कि उसके स्टार्टिंग का एक अंक को ख़त्म कर दिया गया है और उसके स्थान पर 0 कर दिया गया है। जो भी ट्रेन के स्टार्टिंग में 0 है वो दोस्तों स्पेशल ट्रेन है। तो अभी स्पेशल ट्रेन के नाम पर उसमें स्टार्टिंग में 0 लगा दिया गया है, तो इस ट्रेन का नंबर अभी 02947। तो दोस्तों, 02947 जो है ये अहमदाबाद से खुलती है और पटना की तरफ जाती है। तो जो अब अहमदाबाद से पटना जा रही है तो इसके अंत में 4 है, लेकिन जब ये पटना से अहमदाबाद आएगी, जब ये ट्रेन पटना से अहमदाबाद के लिए आएगी तो इसके अंत में केवल एक अंक चेंज कर दिया जाएगा, इसमें 8 आ जाएगा, तो उसका नंबर हो जाएगा 02948। अब दोस्तों, इसको हम लोग देखकर नंबर से कैसे पहचानेंगे कि ये ट्रेन अप की तरफ जाएगी या डाउन की तरफ जाएगी? जिस ट्रेन के अंत में विषम संख्या रहेगा, यानी कि ऑड नंबर रहेंगे, तो वो ट्रेन डाउन की तरफ जाएगी, और जिस ट्रेन के अंत में सम संख्या यानी इवन नंबर रहेगा तो वो ट्रेन अप की तरफ जाएगी। और अब तो आपको समझ में आ गया कि अप की तरफ जाएगी यानी कि अपने हेड क्वार्टर की तरफ जाएगी, और डाउन की तरफ जाएगी यानी कि अपने हेड क्वार्टर से दूर जाएगी। अब यहाँ पर अपने हेड क्वार्टर पे जाएगी तो उसी जोन की वो ट्रेन होती है। दोस्तों, जैसे एक और एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, पुणे दानापुर एक्सप्रेस। अब पुणे दानापुर जो सुपर फास्ट है, इसका जो नंबर है 02149, और दूसरा जो नंबर है 02150। अब दोस्तों, इसमें क्या है कि ये ट्रेन जो है, आप यहाँ पर सर्च कर लीजिए और देख लीजिए कि आप सर्च करने के बाद ये जो नंबर आ रहा है, ये पुणे से पटना के लिए 02149 आ रहा है, और
जब दानापुर से आप पटना सर्च करेंगे तो 02150 आएगा। तो दोस्तों जो पुणे से दानापुर आप सर्च किए तो इसके अंत में 9 आ रहा है, यानी कि ये विषम संख्या है। और विषम संख्या यानी कि जो पुणे से खुल रहा है और अंत में 9 आ रहा है, तो 9 आ रहा है यानी कि ये जो दानापुर की तरफ जा रहा है ये डाउन की दिशा में जा रहा है, क्योंकि मैंने बताया कि जो डाउन की दिशा में जाएगा उसमें विषम संख्या रहेगा और जो अप की तरफ आएगा तो उसमें सम संख्या रहेगा। दोस्तों इसमें लास्ट में देखिए 50 अंक आ रहा है, तो यानी कि 50 जो है वो सम संख्या है। तो अब दानापुर से जो पुणे आएगा तो ये इसमें सम संख्या 50 है, और जब सम संख्या है तो अपने हेड क्वार्टर की तरफ आ रहा है और हेड क्वार्टर इसका पुणे है। तो दोस्तों पुणे सेंट्रल रेलवे में आता है, तो इससे क्लियर होता है कि ये ट्रेन जो है पुणे दानापुर ये सेंट्रल रेलवे की ट्रेन है। अजीमाबाद जो ट्रेन है वो वेस्टर्न रेलवे की ट्रेन है। तो इस तरह से आप अप एवं डाउन को उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर इसमें भी अगर आपको किसी तरह का डाउट है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।